फ्रेंड्स, क्या आपने कभी सोचा है कि छींक को रोकने का प्रयास करना कितना घातक सिद्ध हो सकता है? मेडिकल साइंस की रिसर्च के अनुसार अगर आप आती हुई छींक को रोकने का प्रयास करते हैं तो आपके आँख, नाक, कान के पर्दे, गर्दन और दिमाग की नसें फट सकती हैं और आपकी पसलियां भी टूट सकती हैं। और इस सब का मुख्य कारण है छींक के दौरान हवा का अत्यधिक प्रेशर बिल्ड होना। जी हाँ, छींकने के दौरान बाहर फेंकी जाने वाली हवा की गति 150 किलोमीटर प्रति घंटा के आसपास होती है। इसलिए प्लीज़ आइंदा कभी छींक रोकने की कोशिश मत कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये जानकारी रोमांचक लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करने में कंजूसी मत कीजिएगा। मिलते हैं अगले रोमांचक वीडियो में। ऑल द बेस्ट।